गाइस ये जो ब्रिज है कंप्लीट होने में अभी बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि अभी यहाँ पे अभी फ़िलहाल यहाँ पे शटर यानी कि सैंड ग्रेवल डाल रहे हैं, तो काफ़ी समय लग सकता है इस ब्रिज को कंप्लीट होने में। और ये जो ब्रिज है गाइस बिल्कुल जो शेषा नदी है इसके ऊपर बनाया जा रहा है। और ब्रिज जो है आप देख सकते हैं काफ़ी